कोडीन कफ सिरप कांड को लेकर उत्तर प्रदेश की सियासत का तापमान बढ़ा हुआ है। समाजवादी पार्टी पहले से ही योगी सरकार पर हमलावर थी, लेकिन अब मामला आरोप प्रत्यारोप से आगे बढ़कर शायराना जंग तक पहुंच चुका है। यूपी विधानसभा के शीतकालीन सत्र के पहले दिन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और सपा प्रमुख अखिलेश यादव के बीच तीखे तंज और शेरो शायरी के जरिए सियासी वार पलटवार देखने को मिला। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोडीन कफ सिरप कांड पर बड़ा बयान देते हुए सीधे समाजवादी पार्टी को कटघरे में खड़ा कर दिया। सीएम योगी ने कहा कि प्रदेश में लगभग हर माफिया के संबंध समाजवादी पार्टी से ही रहे हैं और इस केस की शुरुआती जांच में भी ये तथ्य सामने आए हैं कि एसटीएफ और यूपी पुलिस की कार्रवाई में पकड़े गए कुछ अभियुक्तों के समाजवादी पार्टी से संबंध है। यह हर व्यक्ति जानता है कि हर माफिया के संबंध समाजवादी पार्टी से रहे हैं, लेकिन प्रारंभिक जांच में सामने आया है कि उससे जुड़े हुए जिन अभियुक्तों को एसटीएफ या यूपी पुलिस की कार्रवाई में पकड़ा गया है, उनके कुछ संबंध समाजवादी पार्टी से सामने आए हैं और समाजवादी पार्टी जो अपने कार्य के अनुरूप जिसका जो बदनाम हो चुकी है और पहले से कुख्यात है, इस पूरे मामले में भी उसकी संलिप्तता आएगी, क्योंकि एसआईटी एक राज्य स्तर की एसआईटी इस पूरे मामले की निगरानी कर रही है। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री ने सपा प्रमुख अखिलेश यादव पर शायराना अंदाज में तंज कसते हुए कहा, यही कसूर मैं बार बार करता रहा, धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा। ये जरूर मैं कह सकता हूं कि जो सपा प्रमुख के द्वारा कहा जा रहा है ये वही स्थिति है कि यही कसूर मैं बार बार करता रहा, धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा। यानी फोटो इनकी है उन माफियाओं के साथ, तो स्वाभाविक रूप से अवैध लेन देन में भी संलिप्तता कहीं ना कहीं सामने आएगी। जांच आने दीजिए, दूध का दूध और पानी का पानी सबके सामने आएगा। सीएम योगी का ये बयान जैसे ही सियासी गलियारों में गूंजा, कन्नौज सांसद और समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने भी देर नहीं लगाई और शायरी के ही अंदाज में पलटवार कर दिया। अखिलेश यादव ने अपने आधिकारिक एक्स हैंडल पर लिखा, जब खुद फंस जाओ तो दूसरे पर इल्जाम लगाओ, ये खेल हुआ पुराना, हुक्मरान कोई नई बात बताओ। कोडीन कफ सिरप का मामला सिर्फ जांच तक सीमित नहीं रह गया है, बल्कि सियासी शेरो शायरी और जुबानी जंग में तब्दील हो गया है। खैर, अखिलेश और सीएम योगी में ये वार पलटवार ने इतना तो साफ कर दिया है कि आने वाले दिनों में विधानसभा के भीतर और बाहर इस मुद्दे पर सियासी तापमान और बढ़ने के आसार हैं। एबीपी गंगा, खबर आपकी, जुबान आपकी।